सब्सक्राइब कीजिए स्वाति लाइफ एंड स्टाइल चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट ब्यूटी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं बात करने वाली हूँ नेचर श्योर ब्रांड के ठुम्बा वंडर हेयर ऑयल के बारे में। ये प्रोडक्ट क्लेम करता है कि इसे यूज़ करने से हेयर फॉल कम होगा, हेयर ग्रोथ रेट इंक्रीज होगा, प्रीमैच्योर ग्रेइंग प्रिवेंट हो जाएगा और हेयर काउंट एंड लेंथ भी इंक्रीज हो जाएगा। ये ऑयल और भी क्लेम करता है कि कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है स्कैल्प पे तो वो भी ठीक हो जाएगा, बालों को जड़ों से नरिशमेंट मिलेगी और बाल हेल्दी रहेंगे। ये जो ठुम्बा ऑयल है, इसे ठुम्बा नाम के एक डेजर्ट फ्रूट से बनाया गया है। ये ऑयल हमारे 70% हेयर फॉलिकल्स को हेयर ग्रोथ फेज में वापस लाता है और हेयर ग्रोथ का स्पीड भी इंक्रीज करता है। इस हेयर ऑयल में ठुम्बा के अलावा भृंगराज, क्रंच, कपूर, तिल का तेल और सरसों का तेल भी है। इसका पैकेजिंग भी डिसेंट है, ट्रैवल फ्रेंडली है और इसका प्राइस है 340 रुपीज़ फॉर 110 ml ऑफ प्रोडक्ट। शेल्फ लाइफ है 3 years। आपको अपने बालों के रूट्स पे, स्कैल्प पे और हेयर स्ट्रैंड्स पे इस ऑयल को अप्लाई करना है रेगुलर हेयर ऑयल की तरह और फिर जेंटली मसाज करना है 15 मिनट्स तक। रात भर इसे रहने देना है और फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में कोई केमिकल फ्री शैम्पू से इसे वॉश कर लेना है। मैंने इस हेयर ऑयल को पिछले 1 हफ्ते में 3 बार यूज़ किया है। वेरी स्लाइटली स्टिकी है और स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है। अप्लाई करने के बाद क्विकली एब्जॉर्ब हो जाती है, कोई हेवीनेस फील नहीं होती और नेक्स्ट दिन सिर्फ एक बार शैम्पू करने से ही ऑयल निकल भी जाती है। एंड फ्रेंड्स, इस हेयर ऑयल को यूज़ करने से मेरे बाल सॉफ्ट, स्मूथ एंड मैनेजेबल रहे। और नेचर श्योर के प्रोडक्ट्स मैंने पहले भी यूज़ किया है, इनके प्रोडक्ट्स इफ़ेक्टिव होते हैं। आप चाहे तो इसे ट्राई करके देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, दैट्स इट फॉर टुडेज़ वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू हिट दैट लाइक बटन और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना प्लीज़। Thank you so much for watching and I will see you all soon in my next video. Till then, bye.